फैक्ट नंबर 1, शेर की दहाड़ इतनी तेज होती है इसे 5 मील दूर तक सुना जा सकता है। फैक्ट नंबर 2, हाथी इकलौते ऐसे जानवर है जो कूद नहीं सकते। फैक्ट नंबर 3, गाय खड़े खड़े भी सो सकती है लेकिन सपने उन्हें लेटने पर ही आते हैं। फैक्ट नंबर 4, दुनिया के आधे से ज्यादा सुअर चाइना के किसानों के पास है। फैक्ट नंबर 5, गधे की आँख की पोजीशन ऐसी जगह होती है कि वह अपने चारों पैरों को एक साथ देख सकता है। फैक्ट नंबर 6, तितली की सुनने की क्षमता नहीं होती लेकिन वह वाइब्रेशन को महसूस कर सकती है। फैक्ट नंबर 7, कुत्ते और बिल्ली भी इंसान की तरह लेफ्ट और राइट हैंडेड होते हैं। फैक्ट नंबर 8, मधुमक्खी उड़ते समय 1 सेकंड में अपने पंखों को 200 से ज्यादा बार फड़फड़ाती है। फैक्ट नंबर 9, जोंक एक ऐसा जानवर है जिसके पास 32 दिमाग होते हैं। फैक्ट नंबर 10, टिटोनो एक ऐसा पक्षी है जो हाथ लगाते ही मर जाता है। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।